दोस्तों क्या आपको पता है मार्केट में एक ऐसा भी चार्जर आता है जिसकी मदद से आप अपने फोन को बिना बिजली के चार्ज कर सकते हो। ये भाई साहब भी अपने फोन को चार्ज करने के लिए वही सेम प्रोडक्ट ऑर्डर कर देता है। ऑर्डर आ जाने के बाद उसकी अच्छे से अनबॉक्सिंग वगैरह कर लेता है और साथ में एक न्यू आईफोन ले आता है। लेकिन अब देखना ये है क्या इस छोटे से चार्जर की मदद से ये फोन चार्ज हो गया फिर नहीं। लेकिन वो देखने से पहले अगर आपके सामने दो चीजें रखी जाए, एक तरफ इंडिया की जाबाज फौज, दूसरी तरफ पाकिस्तान की फौज, आप किसको चुनोगे? मेरी तरह इंडिया की सेना को शक्तिशाली मानने वाले लोग इस वीडियो को लाइक करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। ध्यान रहे ये काम सिर्फ वही करेगा जो एक सच्चा देशभक्त होगा और इंडिया की सेना से प्यार करता होगा। अंत में आप देख सकते हो सच में इस छोटे से चार्जर की मदद से किसी भी फोन को आसानी से चार्ज किया जा सकता है।